बर्गर लेता है और उसे खा लेता है। तभी अचानक उसके पेट में दर्द होने लगता है और वह वहीं पर बैठने लगता है। शेरू किसी तरह से डॉक्टर को फोन करता है और अपने पेट को पकड़कर वहीं पर खड़ा रहता है। तभी वहां डॉक्टर आते हैं और उसे एम्बुलेंस में बैठाकर हॉस्पिटल ले जाते हैं और उसे एडमिट कर देते हैं। तभी उसके साथ कुछ ऐसा होता है जिसे जानने के लिए मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और जो लोग अपनी माँ से बहुत प्यार करते हैं वे लोग कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिखें। डॉक्टर शेरू का अच्छी तरह से इलाज करते हैं और शेरू ठीक हो जाता है।